आज हम काशी के उपचार के बारे में बताएंगे। काशी ज़्यादा मूंगफली खा के मूंगफली खाते ही तुरंत पानी पीने से भी काशी हो जाती है। और ज़्यादा अधिक तेल, घी, मिठाई, खटाई वगैरह खाने से भी काशी हो जाती है, ऐसा ये हकीमों और वेदों का मानना है। इसलिए पानी, मूंगफली खाने के तुरंत बाद पानी न पिए और थोड़ा आध घंटा 1 घंटा रुक के ही पानी पीना चाहिए। अब काशी के उपचार के बारे में हम आपको बताते हैं। काशी के लिए आप सरसों का तेल एक छोटी प्याली में लेके उसमें लहसुन की एक गांठ को कुचल कर डाल दे और तेल को थोड़ी देर आंच पर पकने दे, मध्यम आंच में उसको। फिर उसको उतार ले और उतार के उसको ठंडा होने पे, वो गुनगुना होने पे उस पर छान ले और छान कर फिर छाती पर अपनी जो पसलियां हैं या जो भी रोगी हैं काशी का, तो उस पर ये इस तेल की मालिश करे, सरसों और ये लहसुन मिला हुआ तेल। तो इस तरह से उसको फायदा पहुंचेगा। और आप आधा चम्मच कच्ची हल्दी को कच्ची पक्की हल्दी को भून ले थोड़ा, फिर उसमें जरा सा पिसा हुआ सेंधा नमक मिलाए। हल्दी को, जो कच्ची हल्दी आती है या जैसे, तो उसको सेंधा नमक मिलाए और गर्म पानी से सुबह शाम इसको सेवन करना चाहिए। जैसे वो आप हल्दी का जो पाउडर है उसको भी भून सकते हो हल्का सा, उसमें सेंधा नमक मिला के थोड़ा सा गर्म पानी से थोड़ी सी मात्रा में आप ले लीजिए। हल्दी वैसे भी एंटीबायोटिक होती है और हल्दी के बारे में तो सब ग्रामीण इलाकों में सभी जानते हैं कि हल्दी कितनी फायदेमंद रहती है। हल्दी एक औषधि की तरह से यूज होती आई है। ये हल्दी से होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक, यूनानी और एलोपैथिक सभी दवाएं में, बहुत सी दवाओं में ये इसका प्रयोग करते रहे हैं मेडिसिन बनाने वाले। तो इस पे कोई शंका या संदेह करने का कोई औचित्य नहीं है। और अगर किसी के पुरानी खांसी है, जैसे काफ़ी टाइम से खांसी चल रही है, डॉक्टर को दिखाने के बाद भी वो ठीक नहीं हो रही, दवाई ले ली अपन ने, खांसी की सिरप ले ली
ये सरकारी, आजकल सरकारी हॉस्पिटलों में कांसी की सिरप मिलती है, ये किसी काम की सिरप नहीं है, ये नुकसान और करेगी और कोई मतलब नहीं है। अपना जो स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ न करें। और ये पुरानी काशी में आप एक काम करिए, पाव पर दूध, बकरी का दूध मिल जाए आपको कहीं से भी, तो पाव पर बकरी का दूध, आप ताज़ा दूध लेके उसमें 5 से 10 ग्राम आप पिसी हल्दी को थोड़ा सा डाल के फिर उसको गरम कर ले अच्छी तरह, धीमी धीमी आंच में थोड़ा पक जाए तो उसको ठंडा करके फिर हल्का सा आधा या 1 चम्मच आप शहद मिला के उसको पियो। बहुत ही रामबाण औषधि है, आप इसे करके देखिए, ज़रूर आपको फायदा मिलेगा। और ऐसी जानकारी पूरे YouTube चैनल पे कहीं आपको मिलने वाली नहीं है। सब लूटने वाले मिलते हैं। बाजार में आप जाओगे 10 जने आपको ठगने वाले मिलेंगे। मेडिकल भी आप कभी भी दवाई लाओ तो उसकी एक्सपायर डेट ज़रूर देख ले, चेक कर ले, उसके बाद ही आप दवाई ले। क्योंकि आजकल एक्सपायरी डेट के भी दवाई दे देते हैं और बेचारे मरीज को ठग लेते हैं, तो वो फ़ायदा होने के बाद में फ़ायदा तो होगा नहीं, नुकसान और हो जाएगा, पैसे भी आपके गए। तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। और एक काम और आप करिए काशी के उपचार में, सुहागे को तवे पर फुलाकर, सुहागा आता है, ये पंसारी की दुकान पे मिलेगा। कोई पुरानी आपके कोई जानकार हैं पुरानी पंसारी की दुकान पे, तो उस पर ये सुहागे आप ले आइए। वो फिर उसको तवे पे आप गरम करोगे, वो फूल जाएगा। फूलने पर उसको उतार ले और फिर पीस ले, और पीस कर उसमें शहद मिलाकर 2 बार आप उसको ऐसे उंगली से आप ले सकते हो। उसको शहद में मिलाकर आप उसको यूज करें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। ये जो नुस्खे बताए गए हैं, जो उपचार बताए गए हैं, वो रामबाण उपचार हैं। और ये उपचार पूरे YouTube पे मेरे हिसाब से नहीं है। और आपकी जानकारी में अगर ये नुस्खे किसी ने आपने तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। थैंक यू, धन्यवाद। आपने हमारा चैनल अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे, ताकि हमें इसी तरह के वीडियो आपके लिए पेश कर पाएँ। क्योंकि चैनल दर्शकों के लिए बना है। अगर दर्शक चैनल को सपोर्ट नहीं करेंगे तो फिर चैनल भी आगे नहीं बढ़ पाएगा। इस बात को आप ध्यान में रखें कि दर्शक ही मेन हैं चैनल को आगे बढ़ाने में। तो
इसलिए आपका सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। थैंक यू, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। थैंक यू।